चलो अब बनाते हैं चिकन स्टिक। तो मैं यहाँ पे ना चिकन ले रही, बोनलेस चिकन, फिर जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट, कोरिएंडर पाउडर, क्यूमिन पाउडर, गरम मसाला पाउडर, रेड चिली पाउडर, और यहाँ पे मैंने डाल दिया कोरिएंडर मिंट का पेस्ट। अगर आपके पास चिकन सीख कबाब का मसाला हो ना तो वो भी डाल देना। और जब ये ब्लेंड कर लिया मैंने पूरा, तो फिर इसे मैं निकाल के एक बाउल पे इस पर मैंने ना चॉप्ड अनियन और चिली डाल के मिक्स किया। और फिर मैं यहाँ पे इसे शेप दे रही हूँ। मेरे पास चिकन स्टिक का वो स्क्वायर नहीं है, तो मैंने ना चॉपस्टिक पे ही शेप दे दिया। और फिर अब मैंने एक पैन लिया, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला और मैं इसे मॉडरेट फ्लेम पे शैलो फ्राई कर लूँगी। बहुत हाई नहीं करना, बहुत लो नहीं करना, वरना चिकन चुई हो जाएगा। एंड फिर मैं इसे सर्व करूँगी सैलेड और ग्रीन चटनी के साथ। चलो फिर, अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय चैनल, और मैं आपको मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन टेक केयर, बाय।